गाइस प्रोडक्ट्स पहले मैं दिखाती हूँ। उससे पहले मैंने कहा ये मैं अपना कवर दिखा दूँ, सिर्फ ये प्रोडक्ट्स दिखा देती हूँ इससे पहले मेरा फ़ोन बंद हो लिया। अच्छा, मैंने ये इनका फ़र्स्ट टाइम ये सईद गनी का ये है टिंटेड सनस्क्रीन है, और ये मैंने इनका एक शैम्पू लिया है सईद गनी का, और मैंने इनका लिया है फेस वॉश। मैंने एक अपने लिए भी लिया है कुछ दिखा दो ये लिया है मैंने अपने लिए। एक मैंने लिया है ये टिंट हम एम्पोरियम आए हुए हैं काफ़ी अर्से बाद, और कितने महीने बाद यहाँ पे हम अब ऑर्डर का वेट कर रहे हैं। अभी तक नहीं आया ऑर्डर। हमने कुछ शॉपिंग भी की है। यार जी जी हो गया, कर लिया उसने। मैं थक गई यार, हेक्टिक डे था। और जब आपको अपना बेड जो है पूरा नीट मिल जाए तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात होती है। मैं चादर वगैरह ठीक करके गई थी बेड की, ताकि जो है ना, ये मैंने नया एक अपना लिया है ग्लास, काफ़ी अच्छा लग रहा है मुझे, बहुत ही प्यारा सा है, क्यूटू सा, क्यूटू क्यूटू। गाइस ये देखिए, ये वाला ग्लास है, ठीक है। ये जूस का जो ग्लास होता है नॉर्मल, सबके घर में आई थिंक होगा। ले लिया, मुझे अच्छा लग रहा था तो मैंने ले लिया। अच्छा गाइस, आज मैं एक ये भी लाई हूँ। ये कुछ इस तरह का है, इसको डेकोरेशन के तौर पर भी यूज़ कर सकते हैं, और इसमें कोई नट्स, ड्राई फ्रूट्स वगैरह भी डाल सकते हैं। मैंने अभी वैसे ही ये तस्बीह वगैरह रखी है, लेकिन नट्स वगैरह डाल सकते हैं, मैं डाल लूँगी। ये तो मैंने वैसे ही रखा है, और ये मुझे प्यारा लगा था तो मैंने ले लिया। ये ग्लास लिया, ये मैंने ऑलरेडी आप लोगों को दिखा दिया है, ये देख सकते हैं, सिंपल सा है। ये लिया है, और एक मैंने लिया है ये टिंट, जो कि मैं अप्लाई करके दिखाऊंगी कि इसका रिज़ल्ट कैसा है। पता नहीं कैसा होगा, आई डोंट नो। इसका है ये रेड वेलवेट है, इसमें एक और भी था, उसमें था पिंक रोज़ शायद था, वो नहीं मैंने लिया। मेरे हस्बैंड कहते ये ले लो, मैंने कहा अच्छा। मैं इसका रिव्यू दूंगी आपको।
अच्छा मैंने कुछ अपने लिए खाने पीने की चीज़ें भी ली हैं। खाने पीने की इतनी ज़्यादा नहीं ली 2 ही चीज़ें ली हैं और एक कोकोमो लिया और एक ये मैंने बिस्किट लिया। मैं दिखा देती हूँ ये वाला। गाइस यहाँ पर मैं ये आपको ये शॉपिंग दिखाने वाली हूँ कि हम जो हैं ये शॉपिंग करके आए हैं और मुझे जाना था तो गिफ्ट देने थे। बर्थडेज थी एक्चुअली में बच्चों की। मेरी जो हैं जेठानी उनके बच्चों की बर्थडे थी तो मैंने गिफ्ट बाय करने थे तो मैंने अपने लिए भी कुछ बाय कर लिया। तो मैं अब दिखाती हूँ आपको कि इस ब्रांड का मैंने वैसे इस ब्रांड की चीज़ें नहीं बाय की। मुझे इसको प्रोनाउंस भी करना नहीं आया था सही से, पता नहीं क्या कैसे प्रोनाउंस करेंगे, सिंशिया या पता नहीं क्या, सिंशिया जो भी है, ठीक है। गलती मैं गलत प्रोनाउंस कर रही हूँ तो आप मुझे गाइड कर दीजिएगा। वैसे अब मैं इसको दिखाती हूँ कि ये कैसे। वैसे मुझे इनका स्टफ अच्छा लगा था। मैंने आउटफिटर्स भी देखा था लेकिन आउटफिटर्स पे इतना मुझे कोई ख़ास नहीं लगा था, तो इस वजह से मैंने फिर इनको देखा। इनके पास मुझे काफ़ी अच्छा लगा था। ये देखें मैं ये लेकर आई हूँ फ्रॉक। उनकी एक बेटी और एक बेटे की बर्थडे है इस मंथ जुलाई में, तो मैं गिफ्ट ले आई थी। मैंने कहा मैं खोल के दिखाती हूँ आपको, ठीक है। तो गाइस ये फ़्रॉक ये ली है और ये कुछ इस तरह की है। मुझे अच्छी लगी थी। मेरे हस्बैंड कहते ये ले लो, मतलब सिंपल सी है, डिसेंट सी है। तो ये देख सकते हैं आप इसकी ये ऐसी एम्ब्रॉयडरी थोड़ी थोड़ी हुई हुई है, ये फ्लावर्स वगैरह, और ये इसकी चुनटे हैं और ये सिंपल इसका गला है। ये इस ब्रांड का ड्रेस है। इसकी प्राइस भी आप देख सकते हैं। और ये इसकी एक ये भी डिज़ाइनिंग है और ये सिंपल सा फ्रॉक है, ठीक है। मुझे पसंद आ गया था। मेरे हस्बैंड कहते ये ले लो, तो मैंने कहा ठीक है। अब मैं बाकी भी आपको दिखाती हूँ। उनके जो बेटे की है बर्थडे, तो उसकी भी मैंने ली है। उसकी मैंने शर्ट ली है, मैं दिखा देती हूँ आप लोगों को। आई होप आपको पसंद आएगी। ये सिंपल सी शर्ट है बच्चों की। मैं खोल के दिखाऊँ फिर तय करना पड़ेगा दिखा देती हूँ खोल कर। इस तरह से है ये, अभी मैं तय की थी। अच्छा जी, ये इस तरह से है, ठीक है। ये है और इस तरह से ये इसके स्लीव्स हैं, सही है। अब मैंने जो है मेरे हस्बैंड ने ली है एक टी शर्ट, उनको चाहिए थी। समर्स में टी शर्ट्स अच्छी लगती हैं पहनी हुई, तो ये उन्होंने अपने लिए टी शर्ट ली है। ये देख सकते हैं आप, प्यारी है, बहुत वाइट कलर की है। और देख सकते हैं आप, अच्छा मैंने उसकी प्राइस नहीं दिखाई, मैं दिखा देती हूँ इसकी प्राइस। अच्छा मैंने एक अपने लिए भी लिया है कुछ दिखा दो दिखा देती हूँ। ये लिया है मैंने अपने लिए, मुझे अच्छा लग रहा था। ऐसी ये शर्ट थी एक लेडीज़ की, ये भी इस सिंशिया से ही ली है। मतलब हमने 4 चीज़ें ली हैं, 2 गिफ्ट देने के लिए लिए और एक मेरे हस्बैंड ने टी शर्ट लिया और मैंने ये लिया। तो ये भी मुझे अच्छी लग रही थी। मैं इसको सही से खोल के दिखाती हूँ। ये आप देख सकते हैं कि ये है इसके ऐसे कप्स। मुझे इस तरह की शर्ट्स पसंद होती हैं। इसकी पॉकेट भी है और ये देख सकते हैं आप इसकी प्राइस एंड और ये कि ये इसके जो हैं ये चौक है। मुझे लगा था ये बंद है चौक इसके। तो ये है एक शर्ट। ऐसे ये शर्ट भी आपने देख ली और मैं पीछे कर दूँ। और मैं कुछ सईद गनी के प्रोडक्ट्स लाई थी, तो मैं आपको दिखाती हूँ कि ये मैं प्रोडक्ट्स लाई थी। गाइस प्रोडक्ट्स पहले मैं दिखाती हूँ। उससे पहले मैंने कहा ये मैं अपना कवर दिखाती हूँ। सिंपल सा मैंने पिंक कलर का एक कवर लिया अपने फ़ोन के लिए, तो मुझे बताइएगा कैसा लगा आपको। अच्छा आप ये प्रोडक्ट्स दिखा देती हूँ। इससे पहले मेरा फ़ोन बंद हो, चार्जिंग ख़त्म होने वाली है।
अच्छा, मैंने ये इनका फ़र्स्ट टाइम ये सईद घनी का जो है, मैंने वैसे क्रीम्स वगैरह यूज़ की हुई, इनकी सही होती हैं, बस ठीक होती हैं, लेकिन मुझे ये प्रोडक्ट्स का नहीं पता। मैं यूज़ करके ज़रूर इसका रिव्यू शेयर करूँगी आप लोगों के साथ। ये है टिंटेड सनस्क्रीन है, आई थिंक यही नाम है इसका, हाँ टिंटेड सनस्क्रीन है, ऑयल फ्री। तो ये वहाँ वो कह रहे थे कि काफ़ी अच्छी इसकी डिमांड है। मैंने दूसरी सन ब्लॉक लेना था इनका येलो वाला, वो मुझे नहीं मिला, इस वजह से मैंने फिर ये ले ली और इसको मैं यूज़ करके ज़रूर इसका रिव्यू शेयर करूँगी। और ये मैंने इनका एक शैम्पू लिया है सईद घनी का, तो वो कह रहे थे कि इस केमिकल नहीं है इसमें, तो मैं ये यूज़ करके ये भी आपको बताऊँगी, इसका भी रिव्यू शेयर करूँगी इंशाल्लाह। और मैंने इनका लिया है फेस वॉश, इसकी वो बहुत तारीफ़ करते हैं कि हाइलोरोनिक एसिड जो है, हाइलोरोनिक एसिड फेस वॉश जो है ये बहुत अच्छा होता है, उन्होंने कहा एक्ने के लिए, हर चीज़ के लिए। तो ये भी, इसका भी मैं आपके साथ रिव्यू शेयर करूँगी इंशाल्लाह। और मैंने एक फ़ेस वॉश लिया है ये वाला, एक ये लिया फ़ेस वॉश, ठीक है। मैं ये सब प्रोडक्ट्स यूज़ करके आपको इसका रिव्यू शेयर करूँगी। और इनकी ये जो सनस्क्रीन है, मैं इसको खोल के आपको दिखा देती हूँ कि इसकी पैकेजिंग कैसी है। उधर से खोलना पड़ेगा इसको, हाँ इधर से ढक्कन है ना इसका। तो ये देखें, ये ट्यूब सी है ऐसी, ये देखें, ये यूज़ करके ज़रूर बताऊँगी आपको वेरी सून। ये जो वो है, अच्छा गाइस, मैंने ये थोड़ी जो शॉपिंग की है इसकी मैंने आप लोग से वीडियो शेयर कर दिया। पसंद आई होगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। गाइस, मैंने जो शॉपिंग की थी आप लोगों से शेयर कर दी है। वीडियो पसंद आई